मौसम तक चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी। 18 नवंबर को संपूर्ण भारत में कैसा रहेगा मौसम का हाल, आइए जानते हैं नेशनल वेदर बुलेटिन में। मौसमी सिस्टमों की अगर हम सबसे पहले बात करें तो देख सकते हैं आप सैटेलाइट तस्वीरों में अरब सागर और बंगाल की खाड़ी दोनों जगहों पर बने सिस्टम काफ़ी स्ट्रांग हो चुके हैं और धीरे धीरे दोनों एक दूसरे की दिशा में ही आगे जिस दिशा में अरब सागर का सिस्टम बढ़ रहा है उसी दिशा में बंगाल की खाड़ी का सिस्टम भी आगे बढ़ रहा है। और इस समय सबसे ज़्यादा जो प्रभाव भारत के ऊपर पड़ेगा बंगाल की खाड़ी पर बने सिस्टम के कारण पड़ेगा और यही सिस्टम अनुमान है कि 18 नवंबर को इसका लैंडफॉल होगा आंध्र प्रदेश और इसके आसपास के हिस्सों पर। और इसके प्रभाव से पहले से ही पूर्वी तटों पर समूचे इलाकों में बहुत डेंस क्लाउडिंग लगातार बन रही है। अरब सागर पर बने लो प्रेशर सिस्टम के कारण एक ट्रफ रेखा भी गुजरात तक बनी है और इसी वजह से आप देख सकते हैं ये इसका जो बादलों का फ्लो है, इसका जो मॉइस्चर ये फ्लो कर रहा है, थ्रो कर रहा है, वो पूर्वी उत्तर प्रदेश से लेकर वेस्ट उत्तर प्रदेश में आगरा मथुरा तक और मध्य प्रदेश में ग्वालियर गुना तक और राजस्थान के पूर्वी हिस्सों में गुजरात के समूचे हिस्सों पर बादल नजर आ रहे हैं। लेकिन जैसे जैसे हम दूर जाते जाएंगे यानी गुजरात पर ये जो बादल हैं थोड़ा सा मीडियम है, इसके बाद हम राजस्थान और मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश की तरफ चलेंगे तो ये हाई क्लाउड आज रहे, जिसकी वजह से आज इन भागों में बारिश फिलहाल नहीं होगी, लेकिन इनका इम्पैक्ट ज़रूर दिखाई देगा। दक्षिण भारत के क्षेत्रों में तो ज़बरदस्त इम्पैक्ट रहने वाला है आगामी 24 घंटों के दौरान। सबसे मेजर इम्पैक्ट वाला जो दिन होगा इन दोनों सिस्टमों के कारण वो कल का दिन यानी 18 नवंबर का दिन होगा। साथ ही उत्तर भारत में एक WD भी पहुंच रहा है और इस सिस्टम का भी प्रभाव उत्तर भारत के पहाड़ों पर अगर दिखाई देगा तो 18 नवंबर को ही दिखाई देगा। तो यानी कि 3 सिस्टम ऐसे हैं देश के अलग अलग छोरों पर जिनका डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इम्पैक्ट भारत के अधिकांश इलाकों पर हो रहा है। और मानसून के संपूर्ण भारत से विदा होने के बाद ये पहला मौका है जब भारत के अधिकांश इलाकों पर बारिश की स्थितियां अनुकूल बनी हैं, हवाएं पहुंच रही हैं मॉइस्चर वाली और बादल बन रहे हैं और बारिश की संभावना होने वाली। तो ये तो मौसमी सिस्टमों की बात रही और आइए अब जानते हैं कि किस तरह की बारिश होने की संभावना पूरे भारत में नजर आ रही है। शुरुआत में हम जानेंगे दक्षिण भारत के क्षेत्रों पर किस तरह का मौसम हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि यही वो रीजन होगा जहां पर सबसे अधिक मौसमी हलचल होने की संभावना है। अगर लो प्रेशर सिस्टम की बात करें जो बंगाल की खाड़ी में है, जब लैंडफॉल करेगा उस दौरान आंध्र प्रदेश के तटों के पास यानी नेल्लोर से लेकर श्रीहरिकोटा और नेल्लोर के आसपास, साथ ही साथ चेन्नई समेत तमिलनाडु के उत्तरी हिस्सों और पुदुचेरी, इन सभी रीजन्स में कई जगहों पर भारी वर्षा होने की संभावना अगले 24 घंटों के दौरान नजर आ रही है। भारी बारिश के साथ साथ तूफानी रफ्तार से हवाएं भी चलेंगी, यानी कि 30 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा यानी 30-40 किलोमीटर नॉर्मली विंड की स्पीड हो सकती है। गस्टिंग स्पीड इससे भी ज़्यादा रिकॉर्ड की जा सकती है। तो यहाँ पर आंध्र प्रदेश का समूचा रायलसीमा क्षेत्र, दक्षिणी तटीय इलाका, उत्तरी तटवर्ती तमिलनाडु और पुदुचेरी का रीजन बहुत ज़्यादा प्रभावित होने वाला है। इन सभी भागों में बारिश की जो इंटेंसिटी रहेगी वो कई इलाकों में ट्रिपल डिजिट में रिकॉर्ड की जा सकती है। और जिस तरह की कंडीशन है, जिस तरह के नॉर्थ ईस्ट मानसून की सर्ज है, इन सभी कंडीशंस को अगर हम ध्यान में रखें तो ये कह सकते हैं कि कम से कम कुछ समय के लिए जब ये सिस्टम लैंडफॉल कर रहा होगा उस दौरान यहाँ पर साइक्लोनिक स्टॉर्म जैसी सिचुएशन आप महसूस कर सकते हैं, जैसा पिछले सप्ताह आपने चेन्नई समेत उत्तरी तटीय तमिलनाडु और इससे सटे आंध्र प्रदेश के रीजन्स पर देखा था। और यही कंडीशन यहाँ पर रेप्लिकेट हो रही है, इसकी पुनरावृत्ति यहाँ पर हो रही है। उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश में भी कई जगहों पर मध्यम बारिश होने की संभावना है, हल्की से मध्यम, एक दो जगहों पर तेज वर्षा की भी संभावना यहाँ पर रहेगी। तमिलनाडु के बाकी हिस्सों, केरल और आंतरिक कर्नाटक के दक्षिणी भागों, उत्तरी भागों तथा तटीय हिस्सों और तेलंगाना, इन सभी रीजन्स में सिमिलर वेदर कंडीशन रहेगी। घने बादल लगातार बने रहेंगे और 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलती रहेंगी। आमतौर पर हवाओं की रफ्तार कभी कभी बहुत तेज़ भी हो सकती है और इन भागों में भी लाइट टू मॉडरेट रेन के साथ बहुत तेज थंडरस्टॉर्म, लाइटनिंग और कहीं कहीं पर भारी वर्षा की संभावनाएं बन सकती हैं तेलंगाना और कर्नाटक के समूचे क्षेत्रों में, केरल, तमिलनाडु, इन सभी भागों में। लक्षद्वीप में फिलहाल अगर मैं देखूं तो लक्षद्वीप में बहुत ज़्यादा बारिश की संभावना अभी अगले 24 घंटों के दौरान नहीं है, क्योंकि जो सिस्टम बना था अरब सागर में ये काफ़ी दूर निकल गया है लक्षद्वीप के रीजन से। इस वजह से यहाँ पर जो बारिश की इंटेंसिटी थी वो बहुत कमज़ोर हो जाएगी। मध्य भारत की तरफ चलते हैं, ये यहाँ पर आप देखेंगे
विदर्भ के पूर्वी हिस्सों को छोड़ दीजिए तो महाराष्ट्र के लगभग 80% या 75% रीजन्स में वर्षा होने की संभावना है। वेस्ट विदर्भ यानी हालांकि बादल पूरे विदर्भ पर रहेंगे, लेकिन बारिश की संभावना अकोला और इसके आसपास के जो पश्चिमी हिस्से हैं उन भागों में है, मराठवाड़ा में है और मध्य महाराष्ट्र तथा कोंकण गोवा में है। मध्य महाराष्ट्र के उत्तरी इलाकों में नासिक से लेकर नंदुरबार, धुले, जलगांव और आसपास के हिस्सों में कुछ स्थानों पर भारी वर्षा हो सकती है। मुंबई और पुणे, सांगली, सतारा, कोल्हापुर, सोलापुर, सिंधुदुर्ग, अलीबाग, ठाणे, कल्याण, पालघर इन सभी क्षेत्रों में भी कई जगहों पर मध्यम से भारी वर्षा होने की संभावना है। और इसी तरह की बारिश की स्थितियां हमें सूरत, वलसाड़, नवसारी से लेकर अहमदाबाद, वडोदरा, गांधीनगर समेत छोटा उदेपुर, आणंद तक, गोधरा तक देखने को मिल सकती हैं। इसके उत्तर में चलेंगे तो जो साबरकांठा, बनासकांठा, मेहसाना, पाटन, पालनपुर और जो उत्तरी इलाका है पूर्वी क्षेत्रों का, गुजरात का, इन भागों में फिलहाल बहुत ज़्यादा वर्षा की संभावना नहीं है, लेकिन लाइट रेन से हम रूल आउट नहीं कर सकते, यानी लाइट रेन की संभावना से इनकार यहाँ पर नहीं कर सकते। कच्छ में और सौराष्ट्र में भी बादल बने रहेंगे। जिस तरह यहाँ पर मॉडल कम वर्षा को प्रोजेक्ट कर रहा है, मेरा अनुमान है कि बादल घने इन दोनों रीजन्स पे रहेंगे और सौराष्ट्र में दादरा नगर हवेली, दमन दीव ये जो रीजन है इन भागों से लेकर सोमनाथ और वेरावल, राजकोट, सुरेंद्रनगर में और पोरबंदर, द्वारका इन सभी क्षेत्रों में भी कई जगहों पर हल्की से मध्यम बौछारें गिर सकती हैं। मध्य प्रदेश के वेस्टर्न पार्ट्स में बारिश होने की संभावना है। भोपाल से लेकर बैतूल और उज्जैन, इंदौर, देवास, धार, खरगोन, मंदसौर इन सभी भागों में वर्षा की संभावना है। रतलाम में भी बारिश हो सकती है और ग्वालियर, गुना के भी कुछ हिस्सों में वर्षा की संभावनाएं बन सकती हैं। बादलों का इस तरह का फ्लो रहेगा और इन्हीं बादलों के चलते हमें राजस्थान के पूर्वी हिस्सों में भी बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। सवाई माधोपुर, कोटा और बारन, झालावाड़ तथा आसपास के इलाकों में कई जगहों पर मध्यम से तेज वर्षा हो सकती है। राजस्थान के लोगों के लिए ये लंबे समय के बाद बारिश की सरप्राइज विजिट है, जिसकी संभावना आमतौर पर इस दौरान बहुत ही रेयर होती है। तो यहाँ पर बारिश हो सकती है। उत्तरी पूर्वी इलाकों में भी बादल कुछ हिस्सों पर पहुंच सकते हैं। अलवर, भरतपुर, झुंझुनू और आसपास के हिस्सों में, जयपुर, अजमेर में भी बादल आ सकते हैं, लेकिन इन भागों में मेनली ड्राई वेदर रहेगा। बूंदाबांदी या लाइट रेन हो सकती है या आइसोलेटेड प्लेसेस पर। पश्चिमी राजस्थान के हिस्सों में मुख्यतः शुष्क मौसम रहेगा। इधर पूर्वी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ तथा उड़ीसा में मेनली ड्राई वेदर रहेगा, लेकिन बादल पूर्वी मध्य प्रदेश के क्षेत्रों में भी कई जगहों पर छाए रह सकते हैं। उत्तर भारत के बाकी हिस्सों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हवाओं का रुख बदला है, क्योंकि WD है। दूसरी तरफ बंगाल की खाड़ी से आने वाली पूर्वी हवाएं अपना असर दिखा रही हैं, जिस वजह से हरियाणा, दिल्ली और पंजाब, वेस्ट उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों में पोल्यूशन लेवल आज बढ़ गया है और यही कंडीशन हमें 18 नवंबर को भी दिखाई देगी। 18 नवंबर को जब भी आप इन क्षेत्रों में घर से बाहर निकलें तो सुरक्षित रहने के लिए ये पोल्यूशन जो आप नज़रअंदाज कर देते हैं, ये कहीं ना कहीं हमारे शरीर में जाकर हमें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। तो ऑलरेडी कोरोना महामारी से तमाम लोग पीड़ित हुए हैं, संक्रमित हुए हैं। जो लोग नहीं हुए हैं या जिन्हें सांस की बीमारियां नहीं हैं, सांस संबंधी, उनको भी एहतियात बरतना चाहिए ताकि हमारा लंग्स सेफ और सुरक्षित और हेल्दी बना रहे। इस वजह से इस पोल्यूशन को अपने अंदर जाने से रोकें। जब भी इस तरह का जो कंडीशन है डेवलप हो, उस दौरान विशेष रूप से एहतियात बरतें। पहाड़ों पर WD का प्रभाव रहेगा और जम्मू कश्मीर के उत्तरी हिस्सों में, हिमाचल प्रदेश के कुछ उत्तरी भागों में, लद्दाख में, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद में इन सभी जगहों पर बादल बने रहेंगे। हालांकि बादल तो हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के भी कुछ हिस्सों में और हिस्सों में छा सकते हैं, लेकिन बारिश की संभावनाएं सिर्फ गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख से लेकर श्रीनगर समेत उत्तरी जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के कुछ उत्तरी इलाकों में नजर आ रही है। और अगर हम पूर्व की तरफ रुख करेंगे तो पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और पूर्व उत्तर भारत के तमाम इलाकों में मेनली ड्राई वेदर रहेगा। हवाओं का रुख यहाँ पर उत्तर और उत्तर पश्चिमी दिशा से नहीं रहेगा, जिस वजह से तापमान में गिरावट का जो सिलसिला है वो कल भी थमा रहेगा और तापमान, न्यूनतम तापमान सामान्य या सामान्य से थोड़ा ऊपर रिकॉर्ड किया जा सकता है। यानी गर्मी, सर्दी जिस तरह से पिछले दिनों में आपने महसूस की, उससे थोड़ा सा कम सर्दी लगेगी। वाराणसी की बात करें, चाहे प्रयागराज, जौनपुर, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, रायबरेली, अमेठी, बाराबंकी, लखनऊ, कानपुर, बहराइच, गोरखपुर और आजमगढ़, मऊ, देवरिया इन सभी भागों की, और साथ ही साथ रांची, जमशेदपुर, दुमका, डाल्टनगंज, देवघर, गया, पटना, दरभंगा, भागलपुर और कोलकाता समेत पश्चिम बंगाल के तमाम इलाकों में यहाँ पर तापमान में गिरावट का सिलसिला फिर से 20 और 21 नवंबर से शुरू होगा। उससे पहले तापमान में गिरावट नहीं होगी और बारिश की संभावना फिलहाल इन क्षेत्रों में अगले कुछ दिनों तक बिल्कुल भी नहीं
नहीं है। देश भर के मौसम पूर्वानुमान के इस बुलेटिन में अभी इतना ही। आप बने रहिएगा मौसम तक चैनल के साथ। धन्यवाद।